ये देखो दोस्तों, ये मक्खी आके उनके खाने में बैठ गई। अब ये पहले सोच रहे हैं इसे मार दूँ। ये देखो, लगता है मार देंगे। रुक गए, लगता है उनको कुछ। ये देखो, बचपन की चीजें सोच रहे हैं पहले कि किस तरह खाने के लिए उस मक्खी को मार रहे थे। ये आज वही मक्खी है जो इनके खाने पे फिर से आके बैठे। अब वो बोल रहे हैं इधर आके खाओ। दे यार, अब उधर जाके ये देखो खा रही है। अब ये बंदा खुश हो गया। बहुत ही शानदार।